बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साउंड ऑफ वावल। डियर स्टूडेंट, हरूफ इल्लत की तादाद 5 है। ए ई आई ओ यू। आज हम ए एन थर्ड कंडीशन। अगर ए वर्ड के आखिर में आए तो अलिफ की आवाज़ देता है। मसलन एरा, दूर, सगा, दास्तान, टाटा, खुदा हाफिज। चीनी जब एक दूसरे से जुदा होते हैं तो वो टाटा कहते हैं, खुदा हाफिज। तो टा आखिर में हमारे पास ए आया है, इसने अलिफ की आवाज़ दी है। इधर जी के बाद जो ए आया है अलिफ की आवाज़ दी है, आर के बाद जो ए आया है अलिफ की आवाज़ दी है। या स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज।